بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد محترم بزرگوں اور دوستو گزشتہ جمعہ کو قرآن کریم کی آخری دو سورتیں میں نے تلاوت کی تھی جن کو معوذتین کہا جاتا ہے یعنی قل اعوذ برب الفلق اور قل اعوذ برب الناس اور یہ عرض کیا تھا کہ یہ دونوں سورتیں ایک خاص واقعے کے پس منظر میں نازل ہوئی مدینہ کا ایک یہودی لبید ابن عاصم اس نے اپنی بیٹیوں کے ذریعے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر سحر کروایا تھا اس سحر کا اثر تقریباً 6 مہینے تک آپ پر رہا جس کے نتیجے میں یہ ہوتا تھا کہ ابھی آپ نے کوئی کام کیا اور تھوڑی دیر کے بعد آپ کی سمجھ میں آتا تھا کہ وہ کام میں نے نہیں کیا یا ایک کام آپ نے نہیں کیا اور تھوڑی دیر کے بعد سمجھ میں آتا تھا کہ وہ کام میں نے کر لیا لیکن علماء نے لکھا ہے کہ یہ جو کچھ کیفیت آپ کی ہوتی تھی یہ دنیا کے کاموں کے بارے میں ہوتی تھی جیسے مثلا میں نے کھانا کھا لیا حالانکہ آپ کھانا نہیں کھائے ہوئے ہوتے تھے یا کھانا کھا چکے ہوتے تھے اور ذہن میں یہ آتا تھا کہ کھانا نہیں کھایا رہا دین کا مسئلہ تو اللہ تعالیٰ نے اس سلسلے میں آپ کی حفاظت فرمائی دین کے کاموں کے بارے میں کوئی نسیان اور کوئی زحول آپ کو پیش نہیں آتا تھا اللہ تعالیٰ نے یہ دو سورتیں نازل فرمائی ان دونوں سورتوں میں کل 11 آیتیں ہیں اور آپ کے اوپر جس دھاگے کے اوپر جادو کیا گیا تھا ان میں 11 گرہیں ڈالی گئی تھیں آپ نے کنویں کے نیچے سے وہ سارا سامان نکلوایا جس پر جادو کیا گیا تھا پھر آپ نے ان 11 گرہوں کو کھولا اس طرح کہ ایک آیت پڑھتے تھے اور ایک گرہ کھلتی تھی دوسری آیت پڑھتے تھے دوسری گرہ کھلتی تھی اس طرح 11 آیتیں پڑھ کر یہ 11 گرہیں کھولی 11 گرہوں کے کھلنے کے بعد آپ کو ایسا محسوس ہوا کہ آپ کے اوپر کوئی بہت بڑا بوجھ تھا وہ دور ہو گیا جادو کا اثر جاتا رہا تو اس خاص واقعے کے پس منظر میں یہ دونوں سورتیں نازل ہوئیں گزشتہ جمعہ کو میں نے یہ بھی عرض کیا تھا کہ سورہ فلق میں یعنی قل اعوذ برب الفلق میں 4 چیزوں سے اللہ کی پناہ مانگی گئی ہے اور صرف اللہ کی ایک صفت ذکر کی گئی یعنی اللہ کا ایک نام لیا گیا اور اس ایک نام کے ذریعے اللہ کی پناہ مانگی گئی ان 4 چیزوں سے تو جن سے پناہ مانگی گئی وہ 4 چیزیں تھیں اور اللہ کا صرف ایک نام لے کر ان سے پناہ مانگی گئی سورہ ناس میں صرف ایک چیز سے پناہ مانگی گئی اور پناہ مانگنے کے لیے اللہ تعالیٰ کی 3 صفتیں ذکر کی گئیں رب الناس لوگوں کے رب کی پناہ مانگتا ہوں لوگوں کے بادشاہ کی پناہ مانگتا ہوں لوگوں کے معبود کی پناہ مانگتا ہوں
इससे अंदाज़ा लगाया जा सकता है कि अल्लाह की तीन तीन सिफत का जिक्र करके और एक चीज़ से पनाह मांगी जा रही है, इससे अंदाज़ा होता है कि वो ज़्यादा ख़तरनाक है। और वो चीज़ क्या है? शैतान का वसवसा। शैतान जो इंसान के दिलों में वसवसे डालता है, उसके वसवसे से पनाह मांगी गई। قُلْ أَعُوذُ بِرَبِّ النَّاسِ مَلِكِ النَّاسِ إِلَهِ النَّاسِ مِنْ شَرِّ الْوَسْوَاسِ الْخَنَّاسِ الَّذِي يُوَسْوِسُ فِي صُدُورِ النَّاسِ مِنَ الْجِنَّةِ وَالنَّاسِ। आप कह दीजिए कि मैं पनाह मांगता हूं लोगों के रब की, लोगों के बादशाह की, लोगों के माबूद की, मिन शर्रिल वसवासिल खन्नास, बहुत ज्यादा वसवसा डालने वाले के शर से जो वसवसा डालकर पीछे हट जाता है। अल्लज़ी युवस्विसु फी सुदूरिन नास, जो लोगों के दिलों में वसवसे डालता है, इंसानों में से भी और जिन्नातों में से भी। यानी ये वसवसा डालने वाले इन जिन्नातों में से भी होते हैं और इंसानों में से भी होते हैं। इसे मालूम होता है कि शैतान को अल्लाह ने जो सिर्फ एक ताकत दी है वसवसा डालने की, वो शैतान की एक ऐसी ताकत है, वो एक ऐसा हथियार है शैतान का कि अल्लाह ही बचाएंगे तो इंसान बचेगा शैतान के उस हथियार से, वरना इंसान के बस में नहीं है कि वो शैतान के इस वसवसे से बच सके। शैतान, इंसान तो अपने उस दुश्मन से बच सकता है जो उसको नजर आता हो, दुश्मन के उस वार से बच सकता है जो उसे नजर आता हो, दुश्मन के उस हथियार से बच सकता है जो उसे नजर आता हो। उसे नजर आ रहा है कि मेरा दुश्मन चाकू लेकर आ रहा है, उससे बचाव कर सकता है। कोई और हथियार मोहलिक लेकर आ रहा है, उससे वो बच सकता है। लेकिन शैतान, न वो शैतान को देख सकता है और न शैतान की तरफ से जो वसवसा होता है उसको देख सकता है। और शैतान की दुश्मनी एकदम खुली हुई है, खुला हुआ इंसान का दुश्मन है। अल्लाह ताला ने अपनी किताब में बार बार जगह जगह शैतान के दुश्मन होने को बयान किया है। एक जगह फरमाया, ला तत्तबिउ खुतवाति शैतान इन शैतान लकुम अदुव मुबीन फइन्नहु लकुम अदुव मुबीन। शैतान के नक्श कदम पर मत चलो, शैतान तुम्हारा खुला हुआ दुश्मन है। दूसरी जगह फरमाया, इन शैतान लकुम अदुव फत्तखिज़ूहु अदुवा, बेशक शैतान तुम्हारा खुला हुआ तुम्हारा दुश्मन है, तुम भी उसको अपना दुश्मन बनाओ। वो तुम्हारा दुश्मन है, तुम भी उसे अपना दुश्मन बनाओ, उसे अपना दुश्मन समझो। जिस तरह एक आदमी दुश्मन से बचता है और उससे बचने की कोशिश करता है, इसी तरह शैतान तुम्हारा दुश्मन है, हमेशा उससे चौकन्ने रहो और उससे बचने का एहतमाम करो। अल्लाह ताला ने साफ साफ बता दिया। और फिर शैतान को जो एक ताकत अल्लाह ने दी है वो वसवसा डालने की ताकत, इसके अलावा कोई ताकत शैतान को अल्लाह ने नहीं दी है कि शैतान आए आपकी गर्दन मार दे, शैतान आए आपका हाथ पैर तोड़ दे, शैतान आए आपको जख्मी कर दे।
ये ताकत अल्लाह ने शैतान को नहीं दी है, शैतान को अल्लाह ने सिर्फ एक ताकत दी है, वो वसवसा डालने की ताकत। और इस ताकत का उसने पहले दिन से भरपूर इस्तेमाल किया है। अल्लाह को मंजूर था इस दुनिया को इंसानों से आबाद करने का फैसला था अल्लाह का। अल्लाह ने आदम अलैहिस्सलाम को बनाया, फिर उनकी बीवी हजरते हव्वा का वजूद हुआ और अल्लाह ने दोनों को जन्नत में रख दिया। लेकिन इस दुनिया में आने के असबाब भी वही रख दिए, दोनों से कह दिया वला तकरबा हाज़िही शजरा, देखो इस दरख्त के करीब मत जाओ। और शैतान जिसने अपनी खुली हुई दुश्मनी का इजहार किया था और कहा था कि मैं ताक में बैठूंगा, सामने से भी हमला करूंगा, पीछे से भी हमला करूंगा, दाएं से भी हमला करूंगा, बाएं से भी हमला करूंगा, जिस आदम अलैहिस्सलाम के सामने सजदा न करने की वजह से वो रातें दरगाह हुआ था, हजरत आदम अलैहिस्सलाम और उनकी बीवी हजरत हव्वा अलैहिस्सलाम के दिलों में ये बात डाल दी कि जानते हो अल्लाह ने ये दरख्त खाने से तुमको क्यों मना किया है, ये दरख्त ऐसा है, इसकी तासीर ऐसी है कि जो इसका फल खा लेगा वो हमेशा हमेशा के लिए जन्नत में रहेगा, और अल्लाह ये फैसला कर चुके हैं कि तुम दोनों को दुनिया में भेजना है, इसलिए अगर जन्नत में रहना चाहते हो तो खाओ। खा लिया दोनों ने वो फल शैतान के इस वसवसे में आकर के, तो पहला शिकार खुद हजरत आदम अलैहिस्सलाम को उसने बनाया, जिसके नतीजे में हजरत आदम अलैहिस्सलाम को इस दुनिया में भेजा गया। और उस दिन से लेकर आज तक जिस काम को उसने अपनी जिंदगी का मकसद बनाया था, उस मकसद को पूरा करने के लिए ना वो थकता है, ना आराम करता है, ना सोता है, हर आन हर लम्हा अपने उस मकसद को पूरा करने में लगा रहता है। अपनी पूरी फौज उसने इंसानों के पीछे लगा रखी है और उनमें काम को तकसीम कर रखा है, अलग अलग ड्यूटी लगा दी है, तुमको ये काम करना है, तुमको ये काम करना है, तुमको ये काम करना है। वो लगा हुआ है। इतना ताकतवर हथियार अल्लाह ने शैतान को दिया है वसवसे का। आप सोच रहे होंगे ये वसवसा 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 का लफ्ज बोल रहे हैं, वसवसा का मतलब क्या होता है? देखिए, शैतान के वसवसे का मतलब ये होता है कि शैतान इंसान के दिल में अपनी बात डालता है। यूं कह लीजिए कि शैतान इंसान के दिल से सरगोशी करता है, वो उसके दिल में बात डालता है। हमारा और आपका तजर्बा है, बैठे बैठे कभी ये कर लें ये कर लें, जब गुनाह के ख्याल दिल में आने लगे कि भाई ये गुनाह ये गुनाह ये गुनाह, तो समझ लीजिए कि उस वक्त वो लगा हुआ है अपने काम में। इंसान के दिल के साथ वो सरगोशी करता है, वो अपनी बात इंसान के दिल में डालता है, नजर नहीं आता, इंसान उसे देखता नहीं है और उसे ये भी नहीं मालूम कि कोई अंदर बैठकर और उसको कुछ सिखा रहा है कुछ समझा रहा है, लेकिन वो दिल में डालता है और फिर इंसान के दिल में आता है। भाई रास्ते के किनारे बैठे हुए हैं और उधर से मर्द भी गुजरते हैं और औरतें भी गुजरती हैं, दिल में बात आया कि ज़रा देखें तो ये औरतें जा रही हैं कितनी खूबसूरत हैं, ऐसा होता है। इसीलिए कहा गया कि नजर इंसान शैतान के तीरों में से एक तीर है, ये वसवसे डालता है वो, और इतनी चुपके से डालता है कि इंसान समझ भी नहीं पाता और लग जाता है उसके बहकावे में।
उसका ऐसा ताकतवर हरबा है कि अगर अल्लाह हिफाजत फरमाए तो इंसान बच सकता है, वरना नहीं बच सकता। इसीलिए शैतान के वसवसे से बचना है तो उससे बचने के लिए वही तदबीर कारामद हो सकती है जो अल्लाह ने बताई है और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बताई है। हमारी अपनी अख्तियार की हुई कोई तदबीर शैतान के वसवसे से और उसके हमले से हमारी हिफाजत नहीं कर सकती। शैतान जानते हैं अपना काम कहां से शुरू करता है। हदीस में आता है कि जब कोई इंसान अपनी बीवी से सोहबत करता है तो उस सोहबत के मौके पर भी शैतान इंसान के साथ होता है और शर्मगाह के रास्ते से, हदीस में आता है कि शर्मगाह से लिपट कर वो अंदर दाखिल होने की कोशिश करता है और ये कोशिश करता है कि बीवी से सोहबत करने के नतीजे में जो बच्चा पैदा हो उस बच्चे के ऊपर वो अपना असर डाल सके, उसकी ये कोशिश होती है। और एक लम्हा भी इसके लिए वो गाफिल नहीं होता। अब आप अंदाजा लगाइए उसकी कितनी बड़ी फौज होगी, कितना बड़ा लश्कर होगा कि हर इंसान के साथ उसने लगा रखा है। तो उस मौके पर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या सिखाया, अल्लाहुम्मा जन्निबनि शैतान व जन्निबि शैतान मा रज़क़तना बिही, कि भाई उस मौके पर यह दुआ पढ़ लिया करो, जब इरादा करो तो यह दुआ पढ़ लिया करो, ए अल्लाह मुझको शैतान से बचाइयो और उस औलाद को भी बचाइयो जो इस सोहबत के नतीजे में आप मुझे आता करने वाले हैं, उसे भी शैतान से बचाइयो। शैतान से अल्लाह की पनाह उस वक्त भी मांगो जब ही आने वाली औलाद शैतान के असर से महफूज रह सकती है। यहां तक हदीस में फरमाया गया कि खास वो मौका कि सोहबत के वक्त खास लज्जत का जब मौका होता है, जब मनी का खुरूज होता है, इंसान सब कुछ भूला रहता है, लेकिन कहा कि उस मौके पर भी जुबान से नहीं, क्योंकि ऐसे मौके पर जुबान से जिक्र नहीं किया जा सकता, दिल में ये सोचो अल्लाहुम्मा ला तजअल लिश्शैतान फीमा रज़क़तना नसीबा, एला इस नुतफे के जरिए जो औलाद आप मुझे देने वाले हैं एला उसमें शैतान का हिस्सा मत लगाइए। शैतान का हमला कितना तेज होता है और कितना खतरनाक होता है, उससे बचाव की तदबीरें अल्लाह के रसूल कहां से बता रहे हैं। अच्छा, जब बच्चा मां के पेट में होता है तो बच्चे के दिल में तो वो वसवसा नहीं डाल सकता, क्योंकि वो बच्चा अभी इस दुनिया का नहीं है। मां के दिल में तो वसवसे डाल सकता है, लेकिन मां के पेट में जो बच्चा मौजूद है उसके अंदर वसवसा नहीं डाल सकता, क्योंकि वो इस दुनिया का नहीं। लेकिन जैसे ही बच्चा पैदा होता है तो आप देखते हैं कि बच्चे पैदा होते ही रोने लगते हैं। हदीस में फरमाया गया, जानते हो ये बच्चे क्यों रोते हैं? बच्चा जैसे ही पैदा होता है तो शैतान फौरन उस बच्चे के दिल को टटोलता, छूता है, और मकसद उसका क्या होता है कि पैदा होते ही बच्चे के दिल में अपना बीज डाल दे।
ताकि ये बच्चा बड़ा होने के बाद उसके जेर असर रहे, उसके बहकावे में आ सके। वो चाहता है कि पहले ही उस बच्चे के दिल में अपने वसवसे डाल दे, अपने मकरो फरेब का बीज बच्चे के दिल में बो दे, इसलिए वो बच्चे के दिल को छूता है, इसलिए बच्चा रोता है। हदीस में फरमाया गया बच्चे इसीलिए रोते हैं। उसका इलाज क्या बताया? बच्चा जब पैदा हो और माँ के पेट से जो आलाइशें उसके साथ आई हुई हैं उसको साफ करने के बाद उसके दाहिने कान में अजान और बाएं कान में इकामत कही जाए, ताकि शैतान की वजह से जो उसके असरात बच्चे के दिल के ऊपर पड़े हैं, इन अजान और इकामत के कलिमात से वो असरात जायल हो जाए। इतना खतरनाक है वो। एक बात समझ लीजिए, अजान और इकामत के कलिमात चाहे हम समझते हों या ना समझते हो, लेकिन उसके अपने असरात हैं। हम में से अक्सर लोगों को नहीं मालूम है कि अजान होती है तो अजान में क्या कहा जाता है, इकामत होती है उसमें क्या कहा जाता है। और हमारी गफलत का तो ये आलम हो गया है कि बिल्कुल मस्जिद की दीवार से लगे बैठे रहते हैं, अजान माइक पर होती है, थोड़ी देर के बाद पूछते भाई अजान हो गई, इतने गाफिल होकर बैठे रहते हैं, इतना नहीं समझ में आता कि अजान हो गई, माइक से अजान होती है। लेकिन याद रखिए, अजान और इकामत के जो कलिमात हैं वो अपना असर रखते हैं। इसीलिए ये ताकीद की गई कि बच्चा पैदा हो और माँ के पेट से बाहर आने के बाद जो गंदगी और आलाइश उस बच्चे के ऊपर होती है वो साफ कर दी जाए, और पहला काम, उसमें ताखीर नहीं होनी चाहिए, पहला काम अजान और इकामत का होना चाहिए। दाहिने कान में अजान और बाएं कान में इकामत होनी चाहिए, और इसके लिए मस्जिद के मुअज्जिन साहब और इमाम साहब की भी ज़रूरत नहीं है। आपको याद हैं अजान के कलिमात, इकामत के कलिमात, आप अजान दे दीजिए, आप इकामत कह दीजिए बच्चे के कान में। ये नहीं कि 100 रोज़ 200 रुपया 500 रुपया दे करके किराए और भाड़े के टट्टुओं को बुला करके और आप इन बच्चों के कान में अजान और इकामत कहलवाएं। याद रखिए, किराए के ज़रिए जो काम करवाया जाता है उसमें उतना असर नहीं होता जो जितना असर उस काम में होता है जो आदमी खुद करता है। तो इसका एहतमाम होना चाहिए, कोई बच्चा ऐसा ना हो जिसके अजान, जिसके कान में अजान और इकामत ना हुई, और फौरन होनी चाहिए ताकि शैतान ने जो असर डाला है वो असर जायल हो सके और इस बच्चे के दिल में अल्लाह की बड़ाई जम जाए और बच जाए। इतना ही दमाग किया। शैतान के वसवसे कितने खतरनाक हैं, उसके वसवसों से बचने की इसके अलावा कोई सबील नहीं कि अल्लाह की पनाह मांगी जाए। इसीलिए क्या कहा गया, जब कुरान पढ़ने का इरादा करो, वइदा क़रअतल कुरआन फस्तईज़ बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, जब कुरान पढ़ने का इरादा करो तो शैतान मर्दूद से अल्लाह की पनाह मांगो, वो कुरान पढ़ते हुए भी तुम्हारे दिलों में वसवसे डाल सकता है। इसलिए अपनी तिलावत को अगर शैतानी वसाइल से महफूज बनाना चाहते हो तो अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम पढ़ करके, नमाजों को शैतान के वसवसे से बचाना चाहते हो तो क्या तालीम दी गई, सना पढ़ लेने के बाद क्या पढ़ने के लिए कहा गया, अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, उसके बाद तिलावत करो।
यहां भी शैतान से पनाह मांगने की बात कही गई। इसे मालूम होता है कोई भी अमल करना हो, अगर उस नेक काम में शैतान के वसवसे से अपने आप को बचाना है तो उसका एक ही रास्ता है कि अल्लाह से पनाह मांगो, अल्लाह ही बचाएगा। कुरान एक मौके पर कहता है वइम्मा यनज़गन्नक मिनश शैतानि नज़्गुन फस्तईज़ बिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम, अगर शैतान तुम्हारे साथ कोई छेड़छाड़ करे, वइम्मा यनज़गन्नक मिनश शैतानि नज़्गुन, अगर शैतान तुम्हारे साथ कोई छेड़छाड़ करे, तरह तरह के ख्यालात दिल में आ रहे हैं, गुनाहों का ख्याल आ रहा है, बुराइयों का ख्याल आ रहा है, ये शैतान की छेड़छाड़ होती है। फरमाया जब ऐसा हो फस्तईज बिल्लाह मिनश शैतानिर रजीम, तो शैतान मर्दूद से अल्लाह की पनाह मांगो। इससे अंदाजा है आप लगा सकते हैं कि शैतान का वसवसा कितना खतरनाक होता है। सहाबा ने आकर शिकायत की, कई वाकयात पेश आए। एक मर्तबा आपसे अर्ज किया गया कि ए अल्लाह के रसूल, हमारे दिलों में ऐसी बातें आती हैं कि हम उनको अपनी जुबान पर लाना बहुत बड़ा गुनाह समझते। तो आपने फरमाया क्या ऐसा होता है? तो अर्ज किया अल्लाह के रसूल ऐसा होता है। तो आपने फरमाया जा का सरीहुल ईमान, ये ईमान की अलामत है, ये वसवसा आना ईमान की अलामत है। उलमा ने बड़ी अच्छी बात कही, कहा देखो जब बुरे ख्यालात दिल में आते हैं, मसलन कभी शैतान ये कहता है ये जमीन किसने बनाई, अल्लाह ने बनाई, आसमान किसने बनाया, अल्लाह ने बनाया, दरिया पहाड़ समंदर किसने बनाए, अल्लाह ने बनाए, बस धीरे से डालता अल्लाह को किसने बनाया, ये सब तो अल्लाह ने बनाया, अल्लाह को किसने बनाया, ये शक डाल देता है दिल में। कभी ये शक डाल देता है कि भाई हमारा ईमान है कि अल्लाह है, लेकिन पता नहीं अल्लाह है कि नहीं। तो इस तरह के ख्यालात जो हैं, फरमाया हम उसको बहुत बुरा समझते हैं। तो आपने फरमाया क्या तुम उसको बुरा समझते हो? अर्ज किया हां अल्लाह के रसूल। तो आपने फरमाया ये तो ईमान की अलामत है, क्योंकि अगर ईमान ना होता तो इस तरह के ख्यालात आने को बुरा ना समझते। और हमारे उलमा ने उसको, अल्लाह उनको जजाए खैर दे, किस किस तरह उम्मत को संभाला है और किस किस तरह उम्मत को समझाया है। कहते देखिए, आपने अपने जेब में पैसे रखे, चले जा रहे हैं, आपको यकीन है कि जेब में पैसे हैं, फिर अचानक जाने के बाद आपको ख्याल है पता नहीं जेब में पैसे हैं कि नहीं, तो जेब टटोलने लगते हैं, फिर इत्मीनान हो जाता है। आपने तिजोरी में पैसे रख दिए, रखा हुआ है आपको मालूम है, कुछ दिनों तक आपने तिजोरी नहीं खोली, फिर एक दिन अचानक आपको ख्याल आया पता नहीं वो पैसे तिजोरी में है कि नहीं, फिर जाके जल्दी से तिजोरी खोलते हैं और देखते हैं हाँ भाई। इसका मतलब ये है कि जो पैसे आपने जेब में रखे हैं उसकी कदर कीमत आपके दिल में है, जो पैसे आपने तिजोरी में रखे हैं उसकी कदर कीमत आपके दिल में है। जब ही तो ऐसा हुआ कि ये ख्याल आते ही पता नहीं पैसे जेब में हैं कि नहीं, आप बेचैन हो गए। तो उन पैसों के लिए बेचैनी इस बात की दलील है कि आपको उन पैसों की कदर कीमत है। इसी तरह अल्हम्दुलिल्लाह हम सब साहिबे ईमान हैं,
और जब इस तरह के वसवसे दिल में आते हैं तो बेचैनी सी पैदा हो जाती है। ये बेचैनी पैदा होना ही साहिबे ईमान होने की दलील, क्योंकि शैतान जो है वो ईमान वालों के पीछे ही लगता है, बेईमानों के पीछे क्या करने को लगेगा भाई, वो तो ईमान का चोर है, ईमान का डाकू है। जहां ईमान होगा डाका वहीं डालेगा, जहां माल होगा चोरी वहीं करेगा, और जहां माल ही नहीं है वहां चोर क्यों जाएगा भाई। चोर ऐसे घर में थोड़ी जाता है जहां माल ना हो। इसलिए शैतान भी ईमान का चोर है तो वो साहिबे ईमान के पास ही जाता है चोरी करने के लिए, डाका डालने के लिए। हमारे हजरत मुफ्ती महमूद साहब रहमतुल्लाह अलैह, बड़ी अजीब बातें उनकी हुआ करती थी, बड़े हाजिर जवाब थे। एक वाकया उनका लिखा हुआ है कि जब कादियानियत फैल रही थी इस मुल्क में, तो हजरत के पास एक शिया आया, कादियानियत के ऊपर बात करने लगा, गुलाम अहमद कादियानी के बारे में उसने बात की, और आखिर में ये कहा कि हजरत जितने लोगों को कादियानी बनाया जा रहा है वो सब सुन्नी मुसलमान हैं, कोई शिया कादियानी नहीं बना। तो हजरत ने मुस्कुराकर फरमाया कि भाई शिया के पास पहले से ईमान नहीं है तो उसको कादियानी बनाने के लिए शैतान क्यों कोशिश करेगा, वो तो पहले से उसका आदमी है। जिसके पास ईमान है उसी का ईमान छीनने के लिए शैतान कोशिश करेगा, तो वो ईमान वालों को ही धोखा देता है। और शैतान कितनी चालाकी से काम करता है उसके बहुत सारे वाकयात मैंने आपको सुनाए हैं। हमारे हक्कानी साहब थे, अल्लाह उनकी मग़फ़रत फरमाए, उनके दर्जात बुलंद फरमाए, जिन लोगों ने उनकी तकरीरें सुनी हैं तो उनकी कोई बात बिला सफ़ा नहीं होती थी। आयत नंबर का हवाला, हदीस नंबर का हवाला वो देकर करते, लेकिन दरमियान दरमियान में वो बेसफ़ा की भी कहते थे, और बेसफा वाली जो बात होती थी वो इतनी ज़बरदस्त होती थी कि उनकी तकरीर का पूरा निचोड़ उसी बेसफा में आ जाता था, मजमा भी हंसने लगता था और पूरी बात कह जाते थे। तो एक बेसफा की बात उनकी मैं सुनाता हूँ इस वक्त आपको। कहने लगे, एक मर्तबा एक बुजुर्ग की शैतान से मुलाकात हो गई। उन्होंने शैतान को खूब डांट पिलाई, तू लोगों को लड़वाता है, लोगों में झगड़े करवाता है, मियां बीवी में तफरका डालता है, भाई भाई में फसाद पैदा करता है, खानदान में फसाद पैदा करता है, खूब सुनाई उसको। आखिर में उसने कहा, हजरत बिला वजह आप मेरे ऊपर गुस्सा हो रहे हैं, मैं तो कुछ नहीं करता, ये लोग आपस में लड़ते हैं तो मैं क्या कर सकता। अच्छा आइए आप मेरे साथ। वो उनको ले करके एक हलवाई की दुकान पे गया। हलवाई ने एक बिल्ली पाल रखी थी। इसने क्या किया कि दुकान में मिठाई का शीरा थोड़ा सा ले करके और दीवार पर ऐसा लगा दिया और खड़ा हो गया, कहा हजरत बस अब आप तमाशा देखिए। जब शीरा लग गया थोड़ी देर में उस पर मक्खी आकर बैठी। अब जब मक्खी शीरा खाने लगी तो एक किनारे छिपकली थी, वो मक्खियों को खाने के लिए आ गई, और जब वो छिपकली मक्खियों की ताक में आई तो हलवाई की जो बिल्ली थी वो छिपकली के उसमें बैठ गई। इतने में एक शब्द
हलवाई की दुकान से कुछ मिठाई लेने आया, उसके साथ उसका पालतू कुत्ता था। फिर क्या हुआ, मक्खियां शीरा खा रही थी, छिपकली ने मक्खियों पर हमला किया, बिल्ली ने छिपकली के ऊपर हमला किया और कुत्ते ने बिल्ली के ऊपर हमला किया। और जब हलवाई ने देखा कि उसकी बिल्ली के ऊपर कुत्ते ने हमला किया तो उसने कुत्ते को मारना शुरू किया, और जब कुत्ते के मालिक ने देखा कि हलवाई मेरे कुत्ते को मार रहा है तो उसने हलवाई को मारना शुरू किया, हो गई लड़ाई। कहा हजरत देखिए मैंने क्या किया, मैंने तो कुछ नहीं किया, एक शीरा ही लगाया था। तो मेरे भाइयों, शैतान भी शीरा लगाता है। कुरान ने क्या कहा, मिनल जिन्नति वन्नास, ये शैतान जो होते हैं ना, इंसानों में भी होते हैं, जिन्नातों में भी होते हैं। हम इंसानों में भी ऐसे लोग होते हैं जो सिर्फ शीरा लगा देते हैं, बस एक जुमला दरमियान में छोड़ देते हैं, बस उनका काम वो अलग हो गए। अब वो जुमला बढ़ते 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 लड़ाई झगड़े का सबब बन जाता। तो ये कहा गया कि शैतान के वसवसे से अल्लाह की पनाह मांगो। शैतान दिलों में वसवसे डालता है, बुरे ख्यालात डालता है, अल्लाह की पनाह मांगो, अल्लाह ही बचा सकता है शैतान से। बड़ी बारीक होती हैं उसकी चालें, बहुत मुश्किल होता है उससे बचना। अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए। वाखिरु दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।